औरत बिंदी लगाने के बाद यह एक गलती ना करें। पति का प्रेम कम होता है। आइए जानते हैं उससे पहले। हे माता लक्ष्मी, आपसे प्रार्थना है कि जो भी व्यक्ति इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करे और कमेंट में अपने नाम का पहला अक्षर लिखे, उसकी मनोकामना 1 महीने में पूरी कर देना। हर औरत के लिए बिंदी का महत्व बहुत अधिक होता है। माना जाता है कि जब एक औरत बिंदी लगाती है तो उस बिंदी को पूरे दिन अपने माथे पर जरूर लगाकर रखना चाहिए। बार बार उस बिंदी को निकालकर किसी अन्य स्थान पर ना रखना चाहिए, ना ही चिपकाना चाहिए। ऐसा करना शुभ नहीं होता है। अगले दिन स्नान करने के बाद अब दोबारा से नई बिंदी को धारण कर सकते